बकरियां की बाहर जरा कड्डी आया जाना। ਇਹ ਬੱਕਰੀਆਂ ਜਨਾਬ ਰੱਖੀਆਂ ਨੇ ਕੋਈ 20 ਤੋਂ 25 ਬੱਕਰੀਆਂ ਨੇ अच्छा अच्छा ਤੇ ਬੜਾ इंशाल्लाह तल्ला इन्होंने फ़ोन नंबर भी दसा बकरी जगड़ी पसंद कर सकने हो। कितना सोहना नज़ारा भी आया है। अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद कर रहे हैं जी सारे भैन भरा ठीक हो सो जी, वाल सो हैरियत लाल सो। मैं आसम हुसैन तुसां तकने पे जी देसी कश्मीरी ते मैं जनाब तुसां सामने हाजिर आज एक नवी वीडियो जनाब हमारे पीछे तक सकने हो। कितना सोहना नज़ारा भी आया है तो पीछे तको व्यू माशाअल्लाह बड़ा सोहना व्यू है। तो अज अस एक वीडियो बना लेंगे जनाब। असा एक व्यूअर ने उन्होंने फरमाइश की है खास कर बकरियां के बारे बनाओ जी एक वीडियो। तो अस इतना आए हैं अपने इतने मसेर उन्होंने को बकरियां रखियां काफ़ी तो उन्होंने जुड़ने गल बात करने तो उन्होंने पुछने कुछ असने दोस्त जोड़े इंग्लैंड जो यूरोप जो अच्छे हैं वो बड़े खुश होता है इस कम्मै की करने तो इस कम्मै ना कोई फायदा है या कोई नहीं। तो अज जो जुड़ने थोड़ा टाइम ना ज़ाया करने तो सीधे जुड़ने तुम लाल बकरियां दसने तो लाल उन्होंने को पुछने इस कारोबार ना क्या बचत है तो क्या फायदा है। तो अज जो जुड़िए बकरियां की बाहर जरा कड्डी आया जाना तो ये तो किसी ने निक्के बच्चे इन्होंने लियो जी जिहा कि तुसें जी पाया होया तो किसे ने बकरियां तुसें तक सकने हो। अज अस कोई पुछने मसेर उन्होंने को इन्ना बकरियां रखियां अपने घर काफ़ी ज़्यादा बकरियां ने रखियां तो इन्होंने को पुछने कितनियां इन्ना बकरियां रखियां न। तो ये जेह्ड़ा कारोबार है अजकल कई बंदे इंग्लैंड भी अच्छे न तो वो बकरियां तो डंगरां दे कारोबार च अच्छे न। तो इन्होंने को पुछने इस कारोबार च कोई फायदा है या क्या कोई हिसाब किताब है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। क्या हाल है जनाब च बोलो जरा। अल्लाह शुक्र है जी ना और साथ से ठीक है जी शुक्र अलहमदिल्ला ठीक ठाक। तो बकरियां माशाअल्लाह बड़ियां सोहनियां रखियां जी तुसां। ਇਹ ਬੱਕਰੀਆਂ ਜਨਾਬ ਰੱਖੀਆਂ ਨੇ ਕੋਈ 20 ਤੋਂ 25 ਬੱਕਰੀਆਂ ਨੇ अच्छा अच्छा ਤੇ ਬੜਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਹੈ ਜੀ ਬੱਕਰੀਆਂ ਦਾ तो ये तुसां ने की खोलने हो बाहर जानियां आपू पब्बी शब्बी खाई छनियां दी हाल। ਬਿਲਕੁਲ ਜਨਾਬ ਅਸਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਵੇਰਾ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਨੇ ਆ ਤੇ ਸ਼ਾਮੀ ਆਪ ਹੀ ਮੁੜੀ ਛੀਆਂ अच्छा आपू मुड़ी छी सही हो गया। तो कितनियां बकरियां ने ते बाकी कोई निक्के बच्चे ते पट्ठा शट्ठा कितनियां ਇਹ टोटल ਕੋਈ ਜਨਾਬ ਕੋਈ 5 ਤੋਂ 7 ਬੱਕਰੇ ਨੇ अच्छा ਤੇ ਕੋਈ 5-7 ਪਠਣ ਤੇ ਬਾਕੀ ਬੱਕਰੀਆਂ अच्छा माशाअल्लाह बकरा जी बड़ा सोहना बकरा माशाअल्लाह। ਇਹ ਬੱਕਰਾ ਰੱਖਿਆ ਜਨਾਬ ਜਰਾ ਨਾ अच्छा ਜੀ ਇਹ ਬੱਕਰੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਰੱਖਿਆ अच्छा तो लाल कोई बेचने शेचने भी हो लाल। ਜਾ ਵੇਚੀ ਵੀ ਹੁੰਨੇ अच्छा कुछ तरह का कोई बंदा रास्ता शास्ता करा था सौदा शौदा हो सकना। ਬਿਲਕੁਲ ਹੋ ਸਕਣਾ अच्छा अच्छा आई जो जी इधर लाल इन्होंने को होर कोई पुछने आए निक्के बच्चे इधर बकरियां ने भी है इन्होंने कोठा छोटा भी तुसां की दसने अंदर मिली जेह्ड़ा इन्होंने बकरियां दा इधर बनाया अद्धा उधर भी है दूई साइड भी। जी बकरी 3 बच्चे दिते हैं। हाँ ये बकरी ना इस तरह बच्चे दिते अच्छा जी माशाअल्लाह बड़ी ये नस्ली बकरी है जी। अच्छा केड़ी बकरी दिते हैं जी 3 बकरी रखी है तो ये जनाब ये ज्यादातर तो ये देसी बकरियां ही विच कोई एक दो बीतल भी है ना। अच्छा अच्छा जी हाँ ये देसी बकरियां ज्यादातर जी। ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ क्या कोई फायदा होना स्टार्टिंग किस तरह ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿੰਨੀਆਂ ਬੱਕਰੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜੀ। ਦੋ ਬੱਕਰੀਆਂ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਜੀ ਕੰਮ। ਅੱਛਾ ਦੋਵਾਂ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਹੁਣ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੋ ਕੋਲ 20 25 20 25 ਬੱਕਰੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਜਨਾਬ। अच्छा इसका मतलब फायदे वाला कारोबार है करना चाहिए ना फायदे वाला कारोबार वैसे भी सुन्नत हजूर पाक नहीं बकरियां जी ये बकरियां बड़ा फायदा जी। अच्छा सर नबी पाक ने भी रखियां सन ते इस इन्हां च बड़ी बरकत है। ਤਾਂ ਦੁੱਧ ਸ਼ੁੱਧ ਵੀ ਹੋ ਜਾਣਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ। ये एक बकरी सा रखी है जी जिसका किलो दूध है। अच्छा किलो माशाअल्लाह दूध है किलो दूध है माशाल्लाह जी। चलो ठीक होएगा। ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਦੱਸੋ ਕਿ ਪੱਬੀ ਦਾ ਇਹ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਬਾਹਰੋਂ ਖਾਈ ਪੀਏ ਸੀ असा की कोई ਬੜਾ ਖਰਚਾ कोई खर्चा नहीं जी साढ़ा असा सवेरे इन्हें बाहर खिदिश होने आता मुड़ी शामी मुड़ी छने वापस जी। अच्छा अच्छा यार मारो जी जरा बकरियां की कैमरा शैमरा मारो जरा बकरियां खोलूं ताकि सब बंदे की अगर बकरी शकरी पसंद अच्छा है इंशाल्लाह तल्ला इन्होंने फ़ोन नंबर भी दसा बकरी शकरी पसंद कर सकने तो हर किस्म की नस्ली बकरी है इन्होंने को चंगी तो चंगी बकरी है। उम्मीद करने जनाब तुसें गी असां ब्लॉग बड़ा पसंद आया उसी तो जिस तरह तुसें पता होवे
असें चोई साहब को सारी इन्फॉर्मेशन कीती है क्योंकि उन्हें आपूं रखियां काफ़ी बकरियां दस्सियां न जिस तरह 20-25 उन्होंने कोल बकरियां न ते असां भी इत्थै आए आं अग्गें पिच्छें मोल तक्केआ इस बड़ा कम्मै च बड़ी बरकत है हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी सुन्नत भी है ते अच्छो इसी दिले खुले दिल नाल अच्छी कम्म करो कोई इसनी फिक्र नहीं है तो उम्मीद कर रहे हैं साढ़े भैन भ्रावें इस वीडियो पसंद आई होसी तो इस वीडियो की लाइक शेयर तो सब्सक्राइब लाजमी करे तो आसम हुसैन की दियो इजाज़त तो इंशाल्लाह एक नई वीडियो फिर तुसें सामने हाजिर होसा